हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। मैं हूं डॉक्टर नईमुद्दीन। मैं आज आपको बताने जा रहा हूं वायरल बुखार के बारे में। जो आजकल बुखार चल रहे हैं, तेज़ बुखार, इसके लक्षण जो हैं ये हैं: तेज़ बुखार आना, माथा तेज़ गर्म होना, आंखें लाल हो जाना, गले में खराश हो जाना, हाथ पैरों से जान से निकल जाना, दर्द रहना, भूख की कमी हो जाना, खांसी होना, जुकाम होना, और टेस्ट कराते हैं टाइफाइड वगैरह आता है, और प्लेटलेट कराते हैं, प्लेटलेट कम हो जाती है, हेमोग्लोबिन कराते हैं, ब्लड कम पाया जाता है। और ये 6-7 दिन का बुखार होता है। इसमें एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं है। एंटीबायोटिक का मतलब ये होता है जो हमारे शरीर में बैक्टीरिया पैदा हो गए हैं उनको मारने के लिए हमें एंटीबायोटिक दी जाती है। जो टेबलेट होती है या कैप्सूल होता है या इंजेक्शन होता है उसे एंटीबायोटिक बोलते हैं। तो हम उसे उस चीज़ के बारे में देते हैं कि उस चीज़ को मारने के लिए, उसके खिलाफ जो हमारे शरीर में गलत कीटाणु आ गए हैं उनको मारने के लिए उसे एंटीबायोटिक कहते हैं। तो उसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। मैं आपको आयुर्वेदिक नुस्खे बताने जा रहा हूँ, आप इनको यूज़ कीजिएगा तो इंशाल्लाह इससे जो है आपको काफ़ी आराम मिलेगा। आप खुद कहेंगे कि हाँ वाकई में ये नुस्खे घरेलू नुस्खे हैं। ये 4 नुस्खे हैं, इसमें से आप कोई सा भी आजमा लीजिए। 4 नुस्खे में से एक नुस्खा तो यह है आपका, इसमें जो है बुखार तो तेज़ होता ही होता है, उसमें दस्त भी लगते हैं, उल्टी भी आती, मिचली भी आती है और शरीर बेजान सा हो जाता है। डॉक्टर ग्लूकोज के लिए बोलते हैं। अब मैं आपको इसका नुस्खा बताने जा रहा हूँ, आप लिख लीजिए। 1 चम्मच सौंठ, 1 चम्मच हल्दी पिसी और 4 चमची देसी खांड आपको एक पानी में उबाल लीजिए। इसे जो है उबालते उबालते आपको आधा लीटर बचेगा। आधा लीटर बचने के बाद इसको जो है सुबह से लेकर शाम तक 1-1 कप पानी, मतलब इसमें से पानी लेते रहिए। 1-1 कप पानी आप इसमें से लेते रहिए और पीते रहिए। ये तो आपका एक नुस्खा ये हो गया है आपका। दूसरा है तुलसी। तुलसी एंटीऑक्सीडेंट एंटीबायोटिक होती है। तुलसी लीजिए आप, तुलसी के ताज़ा पत्ते लीजिए, 15 पत्ते ले लीजिए और एक ले लीजिए आप, 1 चमची ले लीजिए लौंग का चूर्ण। अब आप इन दोनों को भी 1 लीटर पानी में उबाल लीजिए। इसे भी आपको ऐसे ही करना है। 1-1 घंटे बाद 1-1 कप पानी इसमें से लेना है आपको। 1-1 घंटे बाद 1-1 कप पानी इसमें से पीना है। ये भी ऐसे ही नुस्खा है। ये 2 नुस्खे आपके ये हो गए। अब तीसरा नुस्खा है साबुत धनिया ले लीजिए आप। इसे आपको जो है एक बार में ही एक बनाना है। 1 कप पानी और 1 कप साबुत धनिया। साबुत धनिया को आप 1 कप पानी में उबालिए और छान के उसको पी जाइए। हर 1 घंटे बाद आपको यही करना है। सुबह 8-10 बार ये बार करना है। दिन में 8-10 बार करना है। ये 5 से 7 दिन तक का नुस्खा है। और चौथा नुस्खा है नींबू और शहद। नींबू का आपको जो है 1 चम्मच जैसे वो लेना है, सॉरी, नींबू का 1 चमची रस लेना है और 2 चम्मच शहद लेना है। इसको आपको उबाल लेना है। इसको भी आपको ऐसे करना है। 1 कप पानी लेने के बाद आप इसे जो उबाल लीजिए और पी जाइए। इसे छानने की ज़रूरत नहीं है। इसे तो आप पिलाइए गुनगुने पानी में तेज़ करके, थोड़ा सा जितना पी सकें आप, जैसे चाय होती है गुनगुनी उस हिसाब से। 1 चम्मच नींबू का रस और 2 चमची शहद। अब आप इसे 1 कप में मिला के पी जाइए। ये आपके 4 नुस्खे हो गए। अब इन चारों नुस्खे में से आप जो सा भी आपको आसान लगे उसे आप पी लीजिए। अगर जो आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।